एक तोता रेलवे लाइन के किनारे पड़ी सूखी जमीन में आम का बीज बो देता है। रोज सुबह वो अपनी चोंच में पानी लाकर उस बीज को सींचता है। कुछ दिनों में एक नन्हा सा पौधा निकल आता है। महीनों बीतते हैं, पौधा बड़ा होकर घना आम का पेड़ बन जाता है और उस पर मीठे आम लगने लगते हैं। तोता उसी पेड़ पर अपना घर बना लेता है, लेकिन एक दिन तेज रफ्तार से ट्रेन आ जाती है। तोता पंख फैलाकर ट्रेन रोकने की कोशिश करता है, जोर जोर से चिल्लाता है, पर ट्रेन आकर पेड़ को तोड़ देती है। कुछ हफ्तों बाद उसी जड़ से नया पौधा फिर उगाता है, हरा भरा हो जाता है, सब कुछ वापस आ जाता है। लेकिन तोता फिर भी फूट फूट कर रोने लगता है। फिर भी लाइक सब्सक्राइब नहीं।